अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं सरताश अहमद और आप देख रहे हैं सरताश पिजन क्लब। भाई आज आपको कबूतरों के गले में जो खांसी होती है जिससे कबूतर खांसता है, और गले की खड़खड़ वही खांसी जिसे कहते हैं, और कबूतर के गले में रेशा होता है जिसकी वजह से ये अपना मुंह खोल के सांस लेता है। तो इस बीमारी का इलाज बताएंगे। हमें कैसे पता लगेगा कि कबूतर की खांसी है? इस बात को पता लगाने के लिए जब आप देखेंगे दाना डालने के टाइम कबूतर थोड़ा सा दाना खाएगा और फिर खांसी करने लग जाएगा, खड़ खड़ ऐसी आवाज़ आएगी। या फिर जब आप कबूतर को पकड़ेंगे तो तब भी वो खड़ खड़ करेगा। और अगर इसके गले में रेशा है तो कबूतर मुंह खोल के सांस लेगा, इससे आपको पता लग जाएगा कि भाई इसके गले में रेशा है। तो इसका आपने इलाज कैसे करना है, ये एक दवाई मिलेगी आपको, हर मेडिकल स्टोर से मिल जाएगी। आम सी दवाई है, कोल्ड्रेक्स। ये देखें, ये कोल्ड्रेक्स नाम है टैबलेट का। तो अगर तो आपके गले कबूतर के गले में बहुत ज़्यादा खांसी है तो आपने इसे सुबह शाम डालनी है, आधी आधी गोली। आधी आधी गोली आप इसे डालें सुबह शाम। इंशाल्लाह 2 दिन में कबूतर आपका ठीक हो जाएगा। और आपने ऐसा नहीं करना कि जब आपका कबूतर ठीक हो आप दवाई हटा लें। आपने इसको 4 दिन मुसलसल दवाई डालनी है। और अगर तो गले में रेशा है तो आपने इसका देसी सा इलाज है एक, आपने गुड़ लेना है, पुराना गुड़, उसको तोड़ के चने की दाल के बराबर कर लेना है। फिर उसमें 2 काली मिर्चें पीस के उस गुड़ के अंदर मिला के कबूतर को एक टाइम डालनी है। गर्मी है तो एक टाइम, सर्दी है तो 2 टाइम। इससे आपके कबूतर के गले में जो रेशा है वो जल जाएगा और ख़त्म हो जाएगा। होप करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। हमारा चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।